अस्सलाम वालेकुम तबस्सुम भाई ये है सिंपल अड्डा। आप इसको सिंपल में भी खेल सकते हो, लाइन के आगे ये घुंघरू लगा के उस पर भी खेल सकते हो। नहीं लगाना चाह रहे लाइन के ऊपर घुंघरू, आप सिंपल इसके यहाँ पे हैंग कर लें इस घुंघरू को। ये जब हिलेगा बोलेगा, जितना मर्ज़ी तेज़ हिला लें उतरेगा भी नहीं, आवाज़ भी पूरी देगा। आप इसको यूँ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, टेंशन ना लें, इसके ऊपर हर चीज़ हो सकती है, अनब्रेकेबल है। इसको इस्तेमाल जब भी करेंगे आपने लगाना इस पोजीशन के अंदर है, ताकि ये आगे जाए फ्लेक्सिबल होके वापस मारेगा, ऑटो हुक भी लेगा और मजबूत का मजबूत है, ये टूटता नहीं इतनी जल्दी। शुक्रिया।